नमस्कार दोस्तों, आप सभी कैसे हैं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे और अपने घर वालों के साथ मस्त होंगे। दोस्तों हमारे नए वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज आपका भाई खाने वाला बिहारी स्टाइल में बना हुआ पोटा कलेजा, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस लग रहा है। उसके साथ बहुत सारा सैलेड है, यहाँ तंदूर की रोटी है और स्लाइस है। दोस्तों आज मैंने लेडी फिंगर भी लिया है साथ में। तो चलिए दोस्तों बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, फ्राई कर रखा है तेल में। जबरदस्त। साबुत साबुत रखा मैंने नान। एक भाई ने कहा था बिग बाइट से खाओ, तो आज ट्राई कर रहा हूं ऐसी। जबरदस्त। दोस्तों ये रहा लेडी फिंगर।
तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए।